देखो वो आ गया। एक्शन। हक दिया। सबर करो। ये क्या है? दोस्तों, पार्क में खड़ी लड़कियों के पास आकर ये लड़का पेट की गैस निकाल देता है। देखो वो आ गया। ऐसा ही ये लड़का करता है। रुको जरा, सबर करो। ये क्या है? ये बाबूराव का स्टाइल है। खत्म। बाय बाय, टाटा। अब इस बंदे की शायरी सुनो। जनाब, अगर आपकी बीवी आपसे किचकिच करती है तो उठाइए चप्पल और घर से भाग जाइए, बहुत मार मारेगी। अब देखो इस पापा की परिपरा को, जिसे देखकर इस बंदे की हालत खराब हो गई। ये रिपोर्टर गांव में किसानों का हालचाल पूछने जाता है, तो किसान का जवाब सुनिए। तो आप किसान हैं? ना, हम मोदी जी के दामाद हैं। आम का अचार, रेस्टोरेंट इन बार, गप्पा का पिंगार, बच्चे मेरे चार, क्योंकि भाई तेरा घोड़ा है उसके पास। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम।